एक हरा तोता आसमान में उड़ता हुआ एक मीठा संतरा लेकर आता है। बीच रास्ते में कुछ पक्षी आपस में झगड़ने लगते हैं। धक्का मुक्की में संतरा नीचे गिर जाता है। संतरा जमीन पर गिरता है। वहां मिट्टी में नमी होती है। बीज मिट्टी में दब जाता है। कुछ दिनों बाद उसी जगह एक छोटा पौधा उगाता है। पास से गुजरता हिरण रोज उसे पानी देता है। पौधा धीरे धीरे बड़ा पेड़ बन जाता है और उस पर मीठे संतरे लगते हैं। सभी जानवर खुश हो जाते हैं।